हिंदी जी की स्टूडियो में दोस्तों आपका स्वागत है। आज स्टार्ट करते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट 1000 जी के क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपके बैंक, रेलवे, एसएससी में परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं और आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आते हैं नंबर 1 क्वेश्चन पर। कैंसर के उपचार में जो प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस कौन सी है? तो रेडॉन है। कौन सी है? रेडॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? जो ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? लैंड स्टेनर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क कौन सा है? बॉक्साइट। कौन सा है? बॉक्साइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस उपकरण द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? तो डायनमो द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिएक्टर पैमानों द्वारा क्या मापा जाता है? तो भूकंप की तीव्रता। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूपटल पर सबसे अधिक धातु कौन सी है? तो एल्यूमिनियम है। ओके, एल्यूमिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ग्रह को शांत तारा कहते हैं? तो शुक्र को। ओके, सांझ का तारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल की सबसे निचली सतह को क्या कहते हैं? तो क्षोभमंडल कहते हैं। पृथ्वी के 1 डिग्री देशांतर घूमने में कितना समय लगता है? तो 4 मिनट का लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लास्टर ऑफ पेरिस किसे बनता है? तो जिप्सम। किसे बनता है? जिप्सम से। मछली तो गलफड़ों से। हरे पौधों द्वारा भोजन बनाने की क्रिया क्या कहलाती है? प्रकाश संश्लेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में। आप कमेंट कर बताइए कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अभी जो गवर्नर कौन है? ओके, कमेंट कर बताइए। रघुराम जी राजन थे अभी से पहले, लेकिन वो चेंज हो गए, अब कौन बन गए? कमेंट कर बताइए। बहुत इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे सीमांत गांधी कहा जाता है? तो खान अब्दुल गफ्फार खान को। ओके, इन्हें भारत रत्न भी मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ग्रीनलैंड। और ग्रीनलैंड किसका हिस्सा है? ग्रीनलैंड कनाडा के आसपास है, लेकिन वो कनाडा का हिस्सा नहीं है, ना अमेरिका का है, वो डेनमार्क का हिस्सा है। किसका? डेनमार्क का ग्रीनलैंड। नेक्स्ट, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, काली मिट्टी किस फसल के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो कपास के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश से लगती है? तो बांग्लादेश से लगती है, 4096। ओके, 4096। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। कौन सा है? बृहस्पति सबसे बड़ा है। आप कमेंट करके बताइए कि जो सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? कमेंट कर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नदी को बिहार का सूख कहा जाता है? कोसी को। ओके, कोसी, क्योंकि मैदानी इलाकों में बहती है तो बाढ़ आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल में सबसे अधिक किस गैस का प्रतिशत है? तो नाइट्रोजन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? तो उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? कमेंट कर बताइए। और अभी राज्यपाल तो मैं बता देता हूँ, गणेशी लाल है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश से अलग होकर वर्ष 1971 में बांग्लादेश का निर्माण हुआ है? तो पाकिस्तान से हुआ है। ओके, पाकिस्तान से। पहले ये पूर्वी पाकिस्तान था और ये पश्चिम पाकिस्तान था, लाहौर वाला। ओके, लेकिन 1971 में ये बट गया, बांग्लादेश बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर भाषा में WW का अर्थ क्या होता है? तो वर्ल्ड वाइड वेब होता है। वर्ल्ड वाइड वेब, ये परीक्षा में ज़्यादा पूछ लिया जाता है। कंप्यूटर संबंधित प्रश्न जब आता है तो ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। फुल फॉर्म ज़्यादातर परीक्षा में आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कब की थी? तो 1940 में की थी, 1940। और मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो 1906 में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? ढाका में। अभी बांग्लादेश में ढाका कैपिटल है, ढाका में हुई थी। किसने की थी? सलीमुल्लाह खान या आगा खान ने, दो लोगों ने की थी। और बाद में ये इन्होंने, जब ये पार्टी बनी थी तब इसका उद्देश्य नहीं था कि भारत का विभाजन करना। ओके, ये तो कुछ लोग मुस्लिम जो नेता, भ्रष्ट नेता कह सकते हैं, उनके वाह में आकर ये देश बट गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉमन बिल पत्र का प्रकाशन किसने किया था? एनी बेसेंट ने। एनी बेसेंट कहाँ की थी? आयरलैंड की थी। और 1916-17 में ये कांग्रेस की अध्यक्ष भी रह चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1856 में विधवा पुनर्विवाह कानून किसके प्रयासों से बनाया गया था? तो ईश्वरचंद्र विद्यासागर के प्रयासों से बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी पहले ये इतनी व्यवस्था नहीं थी कि जो विधवाएं थी जिनकी पति यानी जो जल्दी खत्म हो जाते थे, यानी ये एक्सपायर हो जाते थे, तो उन्हें इतनी छूट नहीं थी कि दोबारा शादी कर सके। लेकिन ये ईश्वरचंद्र विद्यासागर के प्रयासों से और लॉर्ड कैनिंग उनके सहयोग से दोनों ने, तब से रीति रिवाज थोड़ा चेंज हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉर्ड बैरिजली के समय सबसे पहले सहायक संधि किसने की थी? तो हैदराबाद के निजाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो ये गोंड जनजाति है। कौन सी है? गोंड।
ये क्वेश्चन जाता है परीक्षा में बन जाता है जाति से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत राष्ट्र कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एन बेसेंट। किस योजना के फलस्वरूप भारत का विभाजन हुआ था? तो माउंटबेटन योजना के तहत फलस्वरूप इसका विभाजन हुआ था। नेक्स्ट, बंगाल का विभाजन कब और किसके द्वारा किया गया था? तो 1905 में किया गया था लॉर्ड कर्जन द्वारा। ओके, क्योंकि कर्जन चाहता था कि बंगाल विभाजन हो जाए जिससे कि पूर्णतः जो आग उठाई थी स्वतंत्रता की वो थोड़ी दब जाए, इस कारण से बंगाल विभाजन कर दिया गया था 1905 में। और ये हमारा चैनल है हिंदी जी के हिस्ट्री, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए। धन्यवाद।